ये नमस्ते दोस्तों, कैसे हो? बढ़िया होंगे। आज हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं जीब्रोनिक्स के स्पीकर की। ये मैंने फ़्लिपकार्ट से परचेज़ किया है और इसकी कॉस्ट है 600 रुपये, मतलब 600 रुपये में मेरे को मिला था ये। इसके फीचर्स पीछे मेंशन किए हुए हैं, आप देख सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे हम इसका स्पीकर टेस्ट भी करेंगे, साउंड टेस्ट करेंगे इसका। काफ़ी अच्छी पैकेजिंग में वैसे मिला है मेरे को। इसमें आपको केबल मिलेगी। यहाँ पे हेडफोन लगा सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे माइक लगा सकते हो। ये देखिए यहाँ पे ये साउंड देखिए आप यहाँ पे ये इस वॉल्यूम कम ज़्यादा करने के लिए दिया गया है। इसमें जो फिनिशिंग है वो भी काफ़ी अच्छी है। इस हवा पास करने के लिए जीब्रोनिक्स की ब्रांडिंग भी काफ़ी अच्छी दी गई है। और 2 स्पीकर, 4 नहीं है, ऊपर सिर्फ लाइट ही है, उसमें स्पीकर नहीं है वो। इसे आप कन्वर्ट भी कर सकते हैं, जैसे कि अभी ये साउंड बार में कन्वर्ट हो चुका है। और अभी हम इसे निकालेंगे तो ये दो डुअल स्पीकर में कन्वर्ट हो गया है। एक बार ध्यान देखिए इसे, अभी ये साउंड बार में कन्वर्ट हो जाएगा ये। और जिसे आप इसे उठा के खींचोगे तो डुअल स्पीकर में कन्वर्ट हो जाएगा। साउंड बार प्लस दोनों कन्वर्ट कर सकते हो आप। चलिए अब इसको पावर बैंक से चलाते हैं और इसका साउंड टेस्ट करते हैं। अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ठीक ठाक है, ओके है। साउंड की बात करूँ तो बेस उतना अच्छा नहीं है, लेकिन ठीक है मतलब। लेकिन लाउडनेस अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा लाउड है ये। और फुल वॉल्यूम पे थोड़ा आवाज़ फटता है मतलब, तो इसे मीडियम आवाज़ पे आपको चलाना पड़ेगा। बेस उतना अच्छा नहीं मुझे लगा, लेकिन लाउडनेस काफ़ी अच्छी है। और अगर मैं बताऊँ कि लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो देखो 600 रुपये में ये अच्छा स्पीकर है। अगर 600 से ऊपर मिलता है तो फिर ये नहीं लेना चाहिए। 600 में अगर मिलता है तो आप ले लीजिएगा आँख बंद कर, क्योंकि काफ़ी अच्छा साउंड है, लाउडनेस है, आपको मज़ा आएगा साउंड सुनने में इसको।
और लाइफ अच्छी चलेगी क्योंकि जेब्रोनिक्स का ब्रांड है। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।